Assalamu alaykum ya Aba Abdillah. Assalamu alaykum ya Ibna Rasulillah. Assalamu alaykum ya Ibna Amir al-Mu'minin wa Ibna Sayyid al-Wasiyin. Sallallahu alayka ya Abul Fadl al-Abbas. Sallallahu alayka ya Ali al-Akbar. Sallallahu alayka ya Ali al-Asghar. Sallallahu alayka ya Qasim ibn al-Hasan. Sallallahu alaykum ya Shuhada al-Taf. Sallallahu alaykum ya Ahla Bayti al-Nubuwati wa Ma'adin al-Risala. Sallallahu alaykum ya ahla al-hikmati wal-karama. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum ya ahla al-ismati wal-tahara. Sallallahu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi sami'il alim min hamadati shayateen. Wa a'udhu billahi an yahdurun. Inna allaha huwa sami'ul alim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله يا لله أما بعد فقد قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام البخيل حقا من ذكرت عنده فلم يصلي علي البخيل من بخل بالسلام وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجال أربعة سخي وكريم وبخيل ولعيم فالسخي الذي يأكل ويؤتي والكريم الذي لا يأكل ويؤتي والبخيل الذي يأكل ولا يؤتي واللئيم الذي لا يأكل ولا يؤتي قد صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كربلا اہل بیت علیہ السلام کی معارف کو زمانے میں عام کرنے کا مرکز ہے اور اس بات کو زمین و آسمان کی خلقت جانتی ہے کہ کربلا اللہ تبارک و تعالی کی حامیان حق اور ناصران حق کے لیے آماجگاہ ہے اور کربلا اہل بیت علیہ السلام کی ولایت کو زمانے میں آشکار کرنے کا مرکز ہے دسترخان بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کے نام سے دسترخان امام حسن مجتبی علیہ السلام کے نام سے دسترخان حاجات کے لیے یقیناً اہلِ بیت علیہ السلام کی تعلیمات میں سے ہے کہ جب کبھی مشکل آئے تو چند طریقے بتائے ان میں سے بہت ہی مہم طریقہ جو بتایا اطعام الطعام ہے کھانا کھلانا ہے جب آپ پر مشکل طاری ہو مشکل ہو آپ مشکلات میں گھر جائیں کھانا کھلائیے کھانا کھلانے سے افضل یقیناً اہلِ بیت علیہ السلام کے نزدیک کچھ نہیں تھا بہرحال بات چلے گی پہلے میں آپ کے حضور وہ حدیث عرض کر دوں ترجمہ اس کا اور مفہوم جسے اہلِ بیت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نزدیک بہت ہی پیارا مانا گیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگ چار قسم کے ہوتے ہیں سخی بخیل لئیم اور کریم ہوا کرتا ہے
मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क्या सखी क्या होता है, जो खाता भी है और खिलाता भी है। करीम कौन होता है, जो खाता नहीं है खिलाता ही खिलाता है। और बखील कौन होता है, जो खाता है खाने नहीं देता। और लईम कौन होता है, जो ना खाता है और ना खाने देता है। ये अहले बैत अलैहिस्सलाम की बात और अहले बैत अलैहिस्सलाम का कलाम जमाने पर मुहित है। वाकई लोग इसी किस्म के हैं, इससे अलावा कोई शख्स नहीं देखने में आएंगे। आप यकीनन मासूमीन अलैहिस्सलाम का कलाम ऐन मनते के खुदावंदी है, क्योंकि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी अल्लाह के हुक्म के बगैर कलाम ही नहीं फरमाया करते हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया वाकई इसी किस्म के थे। और हम जिनको मरगूब तरीन, बेहतरीन तरीन, आला तरीन और मुनासिब तरीन शुमार करते हैं वो करीम हैं, वो करीम हैं। ऐसे खाते नहीं हैं खिलाते रहते हैं, ऐसे हैं खाते नहीं हैं खिलाते रहते हैं। हम भूखे रहते हैं रह जाएं। व युतइमून तआमा अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, वो खुद नहीं खाते हैं खिलाते रहते हैं। ये वाक्य आपके जहन के अंदर मौजूद है, सूरह दहर अल्लाह तबारक व तआला की वो सूरत है जिसके अंदर ज़माने को मुहित कर दिया गया है। ऐसा मुहित किया गया है, पंतन पांच दो ही किस्म के हैं, एक वो हैं जो साहिबाने किसा हैं, एक वो हैं जो सूरह दहर में आए हैं। सूरह दहर के अंदर जो आए हैं उनमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी नहीं पाई जाती, बल्कि बीबी फिजा पाई जाती हैं। और इसके अंदर बीबी सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम पाए जाते हैं, जिसके अंदर हसनैन करीमैन सलामुल्लाह अलैहिमा की तबीयत थोड़ी नासाज हुई। बीबी ने नजर की और खमसा आले आबा ने उसको मिलकर अंजाम दिया, क्योंकि इनके दिल एक है, बात एक है, कलाम एक है, अमल एक है, किरदार एक है। ये एक हो या बारह हो या पांच हो या चौदह हो, इनकी सबकी बात एक होती है। लिहाजा मन्नत मानी गई, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शिफा पाई और खानवादा इस्मत और तहारत ने नजर उतारने का अहतमाम किया। रोजे रखे, अफ्तार का वक्त आया, यतीम आया, फिर अगले दिन मिस्कीन आया, फिर अगले दिन असीर आया। अब ये बात और है कि मांगने के लिए इनके दर के ऊपर फरिश्ते आए। अगर मैं कहूँ तो यही बात कहूँगा, इनके दर पर मांगने के लिए कम अज कम फरिश्ता होना चाहिए, इतनी तहारत होनी चाहिए इंसान के अंदर कि इनके दर से मांगने का तरीका आता हो। बहरहाल अहले बैते इस्मत और तहारत ने तकसीम कर दी और रोटियां, ये एक किस्सा। और इसके बाद अहले बैते इस्मत और तहारत के खानवादे के अंदर दस्तरखान पर जो कोई आया खाली ना गया। अगर हम तारीख में जाएं तो हमें तारीख के अंदर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम मिलते हैं, जो कभी भी खाना नहीं खाया करते थे जब तक कि कोई उनके दस्तरखान पर मेहमान नहीं हो जाया करता था। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के किस्से देखिए। इसी तरीके से आ जाइए जनाब हाशिम। जनाब हाशिम कहा ही इसलिए जाता है कि उन्होंने उस गुरसनगी के ज़माने में, भूख के ज़माने में, जब लोग एक दूसरे को कुछ ना दे सकते थे, जनाबे अब्दुल्ला की आमद पर इतना खाना तकसीम किया, इतना खाना तकसीम किया कि से शबाना रोज पूरे अरब से, करीब बईद से लोग आते रहे और खाकर जाते रहे। और उस वक्त से जनाबे हाशिम का नाम हाशिम पड़ गया, क्योंकि उन्होंने ऊँट इतने ज़िबाह किए थे उस वक्त में, और उसको रोटी को चूर कर उस रोटी के साथ गोश्त का सालन मिक्स करके लोगों में तकसीम किया। इतना तकसीम किया कि जो शख्स भी आता था रज के भी जाता था, साथ भी ले जाता था, अपने खानवादे को दोबारा साथ ले आता था। तीन दिन किसी को मना नहीं किया गया कि आपने नहीं खाना, एक बार आ चुके हैं, आते रहे जाते रहे, दोबारा आते रहे, खाकर जाते रहे। अब ये सिलसिला चलता चलता, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं और शरीयत इब्राहिमी जिसका कुछ हिस्सा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में बाकी रहा, उसमें अहले बैते इस्मत और तहारत के अंदर जो खून बहता है, जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विला
और अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरबियत का ये असर अहले बैत अलैहिस्सलाम की खानवादे में जारी व सारी रहा और ये सिलसिला चलते चलते अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की बारगाह में जब पहुंचा, किसी ने आकर कहा, कहने लगा कि मौला आप ज़्यादा तकसीम करने वाले सखी हैं या हातम ताई ज़्यादा तकसीम करने वाला था। मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हातम के घर के 40 दरवाजे थे, हातम के घर के 40 दरवाजे थे, जो शख्स एक दरवाजे से आता वो अता कर देते, दूसरे से दोबारा आ जाता अता कर देते, तीसरे से दोबारा आ जाता फिर अता कर देते, अगर वो शख्स 40 दरवाजों से भी आता वो उसे अता कर दिया करते थे, इसी वजह से उन्हें सखी कहा गया है। लेकिन मैं अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ऐसा सखी हूँ कि कोई मेरे दरवाजे के ऊपर आए एक दरवाजे से ही इतना अता हो जाता है कि बेजर बूजर हो जाया करता है, बेजर बूजर हो जाया करता है। और इसी वजह से मासूम अलैहिस्सलाम की अता मौला की नस्लों में जारी व सारी रही और खमसा आले अबा ने इस तकसीम के सिलसिले को जारी व सारी रखा। एक मरतबा एक शख्स आया मदीने के बाहर, देखा उसने अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम मसरूफ हैं काम के अंदर। मौला ने देखा, कहा भूखे हो आओ मिलकर खाना खाते हैं। मौला ने अपनी सवारी के ऊपर से एक सामान एक कीसा उतारा, दस्तरखान उतारा, उसके अंदर से जो रोटियां निकाली भिगो भिगो कर तोड़ कर खुद भी खाने लगे और उसे भी दिया। वो शख्स परेशान हुआ कि ऐसी सख्त रोटी मौला किस तरीके से तनावुल फरमा रहे हैं। मौला ने देखा तो कहा अगर बेहतरीन ताम खाना है तो मदीने में चले जाओ, मदीने में फला कूचे फला जगह के ऊपर दस्तरखान देखोगे, वहाँ पर तुम्हें तुम्हारा मनपसंद खाना मैसर आ जाएगा। उस शख्स ने तैयारी शुरू की, मदीने में दाखिल हुआ, पहुंच गया उस मकाम पर जहां पर ज़मीनी ही नहीं आसमानी मखलूकात भी अपना रिज्क तलब करने के लिए आया करते हैं। कोई रिज्क हयात मांगने आता है, कोई रिज्क औलाद मांगने के लिए आता है, कोई रिज्क दुनिया मांगने आता है, कोई रिज्क आखिरत मांगने के लिए आता है। क्यों ना हो ऐसा, ये तवस्सुल का मरकज है। अल्लाह ने जिनको बनाया तवस्सुल का जरिया वह अहले बैत अलैहिस्सलाम का घराना है। यहाँ पर आकर इसने खाना खाना शुरू किया, एक लुकमा तोड़ता है खाता है, दूसरा लुकमा छुपाकर अपने साथ रखता है, तीसरा लुकमा तोड़ता है मुंह में रखता है, चौथा छुपा लेता है। अब करीम इमाम ने जो देखा फरमाया, ये नहीं कहा कि चोरी क्यों कर रहे हो, ये करामत है मासूम अलैहिस्सलाम की, कभी भी इनकी महफिल में आने वाला अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ से रुसवा नहीं होता, लोगों का अपना किरदार होता है जो इनकी महफिल से धुतकार दिए जाते हैं, वरना अहले बैत अलैहिस्सलाम हमेशा इज्जतें अता फरमाया करते हैं। मासूम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा बात रहना जाए, 22 जमादी उस्सानी को तमाम आलम के अंदर मोमिनीन दस्तरखाने जनाबे इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम भी इसी मुनासबत से ही मनाते हैं कि मौला के दस्तरखान से तवसुल करते हैं और रिज्क तकसीम करते हैं, अपने प्यारों को बुलाते हैं, अजीज़ों को बुलाते हैं, अपनों प्यारों को बुलाते हैं और मौला के नाम पर रिज्क को तकसीम करते हैं। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दिक्कत हो रही है लुकमे रखने में, अगर तुम्हें चाहिए, अगर तुम्हें चाहिए अपने खानवादे के लिए तो जितना जी चाहता है खा लो, इसमें कमी नहीं आने वाली, जितना जी चाहता है खा लो, इसके बाद जितना चाहिए हो बता देना, साथ भी ले जाना, सुकून और इत्मीनान के साथ खाना खाओ। यहाँ पर खाना खाना तंगी का सबब नहीं है, सुकून के साथ खाओ। कहने लगा मौला मुझे अपने किसी और के लिए तो नहीं चाहिए, मैं जब आ रहा था मदीने में तो मैंने रस्ते में देखा एक बुजुर्ग और एक नहीफ शख्स जिनके चेहरे से जलालत टपक रही थी, उन्होंने ही मुझे आपका रास्ता बताया, मैंने देखा सूखी हुई जौ की रोटी को पानी में डिबोकर तोड़कर खा रहे थे, मेरा जी चाहता है कि मैं उनके लिए भी खाना ले जाऊं। मासूम अलैहिस्सलाम की चश्मे मुबारक के अंदर आंसू मौजदन हुए, फरमाया
फरमाया जिनके लिए तुम खाना ले जाना चाहते हो मैं उनका बेटा हूँ, वो मेरे बाबा हैं जिनके लिए तुम खाना ले जाना चाहते हो। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की सखावत जमाने में मशहूर थी। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है और हकीकत है कि मासूम अलैहिस्सलाम ने अपना तमाम माल दो मरतबा राह खुदावंदी में तकसीम किया और तीन मरतबा मौला ने अपना माल तमाम माल मासूम अलैहिस्सलाम ने फुकरा के दरमियान तकसीम किया। मासूम करीम है, मासूम करीम इब्ने करीम है, मासूम तकसीमियां करते रहा करते थे। एक मरतबा माविया इब्ने अबू सुफियान ने मासूम अलैहिस्सलाम को बुलाया, मासूम अलैहिस्सलाम जाना तो ना चाहते थे, तौअन मकरहन इजबारन जाना पड़ा। मासूम अलैहिस्सलाम जब पहुंचे, दरबार सजा हुआ है, रंगा रंग कुर्सियां हैं, रंगा रंग लिबास पहने लोग विराजमान हैं। मासूम अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लेकर गए तो एकदम से हवा चली, पर्दा खुद ब खुद खुल गया। वो जो कि मासूम अलैहिस्सलाम की बेहतरामी का एहतमाम करना चाहता था, हवा के झोंके से ऐसा घबराया कि मासूम अलैहिस्सलाम के एहतराम के लिए खुद ब खुद खड़ा हो गया। वो खड़ा हुआ, तमाम दरबारी भी साथ में ही खड़े हो गए। मासूम अलैहिस्सलाम दाखिल हुए, पहले इसने ऐलान कर रखा था कि दूर कुर्सी रखी जाए, लेकिन जब मासूम अलैहिस्सलाम पहुंचे तो घबरा के इसने अपने करीब जगह दी। अब इसने हिकारत से कहा, कहने लगा कि सुबह से कितना माल तकसीम हुआ है। लोगों ने जो उसके दरबारी थे उन्होंने कहा फला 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 को फला दिया इतना माल तकसीम हुआ है। अब तफाखुर के अंदाज के अंदर फख्र फरोशी में मस्त होकर कहने लगा जितना माल सुबह से लेकर शाम तक तकसीम हुआ है उसका कई बराबर, इस माल का काफी बराबर इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के कदमों पर निशार कर दिया जाए क्योंकि मैं हिंदा का बेटा हूँ। मासूम अलैहिस्सलाम, मासूमीन अलैहिस्सलाम की निगाह के अंदर हिंदा जिगर खारे जनाब हमजा अलैहिस्सलाम हमेशा दर्द का सबब रही और अहले बैत अलैहिस्सलाम इसका तज़किरा भी पसंद नहीं फरमाया करते थे। ये वो वाहिद मक्के की बख्शी हुई औरत है जिसके बारे में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये खातून मेरे सामने ना आया करे। मासूम ने जिसका नाम सुना, मौला ने मौला बुलंद हुए, आगे चलने लगे, आगे जो जैसे ही कदम बढ़ाया वहाँ का मोची आगे बढ़ा और मौला के कदमों में जूते रखने लगा। मासूम अलैहिस्सलाम ने देखा और मासूम अलैहिस्सलाम ने तमाम माल जो माविया ने मौला को दिया था कहने लगे तूने मुझे जूती पहनाई है ये इसका सदका, क्योंकि मैं जहरा का बेटा हूँ, क्योंकि मैं जहरा का बेटा हूँ और जहरा के बेटे की इनायत कायनात पर मुहिम है। इसीलिए मासूम अलैहिस्सलाम ने जब हकूमत जाहिरी इख्तियार की तो मासूम अलैहिस्सलाम ने तमाम ओहदे लोगों में बांट दिए, लेकिन अमवाल का शोबा मासूम अलैहिस्सलाम ने, तकसीम करने का शोबा मासूम अलैहिस्सलाम ने अपने पास रखा। अपनी पुश्ते मुबारक के ऊपर, पुश्ते मुबारक पर बोरियां रख कर ले जाते और मासूम अलैहिस्सलाम की जब शहादत हुई पुश्त पर मेरे मौला की दागों की अलामतें थीं। दाग तो मेरे मौला के ऊपर काफ़ी सारे थे, क्या बताऊं अजीजों, वक्त कम है, चंद ही लम्हे बचे हैं, ये लम्हे यादगार हो जाएं। हुज्जत खुदा पर जिसने आंसू बहाए उसके ऊपर जन्नत वाजिब हो गई। हाँ अजीजों, मेरे मौला के ऊपर दाग तो काफ़ी सारे थे, दाग मेरे मौला के जिगर पर भी थे, दाग मेरे मौला के दहन में भी थे, दाग मेरे मौला की पुश्त के ऊपर भी थे। हाँ अजीजों, दाग मेरे मौला के जिगर पर भी थे। हाँ अजीजों, मेरे मौला अपने घर के दरवाजे की तरफ निगाह नहीं फरमाया करते थे। किसी ने पूछा, मौला आप अपने घर के दरवाजे की तरफ देखते क्यों नहीं हैं, अपने घर के दरवाजे पर निगाह क्यों नहीं फरमाते हैं, आपके भैया तो देख लिया करते हैं, आप क्यों नहीं देखते हैं। फरमाया मैं अपने घर के दरवाजे की तरफ कैसे देखूँ, मैंने इस दरवाजे पर वो कुछ देखा है जो मेरे भैया हुसैन ने नहीं देखा है।
हाँ इस दरवाजे को मैंने आंखों से जलता देखा है। इस दरवाजे एक दरवाजे के ऊपर मैंने अपनी माँ को गिरिया करते हुए देखा है। मेरे मौला को जहर दे दिया गया। मेरे मौला ने वसीयत की, अगर वक्त मिले तो मुझे जन्नतुल मेरे बाबा के मेरे बाबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदमों में दफन कर देना, वरना सलाम करा के मुझे बीबी फातिमा बिनते असद के कदमों में दफन कर दिया जाए। मेरे मौला ने वसीयत की, मेरे मौला ने वसीयत की। जनाजा तैयार हुआ, जनाजा तैयार होकर गया। मेरे मौला को ले जाया गया रसूल खुदा के रोज़े पर। अब मौला की वसीयत थी कि अगर इजाज़त दे उम्मत तो दफन कर लेना, लेकिन अशकिया जमा हो गए। इन अशकिया ने क्या काम किया, किसी ने रुमाल का इशारा किया, किसी ने रुमाल का इशारा किया, और ये इशारा करना था कि अशकिया के तीर कमानों से तीर आकर मेरे मौला के जिस्म के ऊपर लगे। तारीख कहती है ये 70 तीर थे जो मेरे मौला के बदन के ऊपर लगे थे। अब जनाजा जो घर में दोबारा लौटा है, बीवी सानिया ज़हरा ने देखा, हाल मुतगय्यर है, बड़ी रोई, बड़ी परेशान हुई। कहती है अम्मा, आम्मा, आपने फरमाया था, अम्मा आपने बरवाया था, मेरा भैया हसन अमीर है, मेरा भैया हसन अमीर है। अगर अमीर के लाशे का यह हाल है जिसे आप गरीब फरमाया करती थी, उसके साथ क्या होगा। अम्मा ये मेरा गरीब भैया नहीं है, मेरा अमीर भैया है, इसका क्या हाल होगा। मेरे मौला ने अपने हाथों से तीर निकाले। सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने अपने हाथों से तीर निकाले। जनाजा खून में तर है, जनाजा खून में तर है। बीबी सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को माँ की वसीयत थी, हसन के लिए 2 कफन है, हसन के लिए 2 कफन है। जब बीबी सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने यह हाल देखा, दूसरा कफन भी दे दिया, कहा आसमान से 5 कफन आए हैं, मेरे गरीब अमीर भाई को 2 कफन मिले हैं, मेरे गरीब भाई को क्या मिलेगा। अला लानतुल्लाह अलल कौमि ज़ालिमीन वसयअलमु अल्लज़ीन ज़लमु अय्यमुन क़लबी यनक़लिबून। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयक अल फ़रज।